अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। हेलो हेलो हेलो, हाँ गोविंद भी एक बारी बुआ जी है लाइन पे, जरा बात करना। बात कराना। हेलो हेलो हाँ बुआ, हाँ भाई। तो भैया से बात करो, मेरे भैया को बताओ दिक्कत क्या है। हेलो हेलो, हाँ जी। हेलो, हाँ जी बुआ। नो थोड़ा साइड हो जाए। हेलो हेलो हाँ जी बुआ। ओ भैया, आपके फूफा जी की तबीयत ज्यादा खराब हो रही है। क्या हो रहा है? इसको उल्टी आ रही है, छाती में दर्द है, मतलब लौट नहीं पा रही। अच्छा, उल्टी और छाती में दर्द है। हाँ, उल्टी साइड दर्द है। इसने सोए 10 दिन हो गए, लौट नहीं सकता। अच्छा लौटते इसका खांसी उठते छाती में दर्द हो जाए। अच्छा और उल्टी आवा है, मतलब काला काला सा पीला पीला सा कुछ जाला पड़ा है। अच्छा, और हाँ, बाथरूम में भी काला काला सा आ रहा है। बाथरूम तो पीला आवा है। अच्छा, सूजन बाथरूम कहीं? तो सूजन कहीं? सूजन कहीं? सूजन तो पैर पर आ रहा है, एक सुलते पैर पर ही। अच्छा, चेहरे पे? ना, चेहरे पर तो सूजन नहीं है। घर में लौंग? कड़का महसूस हो है पैर पर, तो और तो कितने सूजन नहीं, सुलते पैर पर। घर में लौंग चेहरे है? पर है। घर में लौंग है? हेलो हाँ, अमन, लौंग है, लौंग घर पे? ऐसा है हाँ लौंग आप समझा दें। हाँ है। 3-4 लौंग। हाँ, अच्छा 3-4 लोग। हाँ, 3-4 लौंग, 7-8 तुलसी के पत्ते। ठीक है, 7-8 तुलसी के पत्ते हो गए। इसको अगर संभव हो तो पीस के, नहीं संभव है तो बिना पीसे एक गिलास पानी में डाल के चौथाई रहने पे हाँ ये इनको पिलाते रहो, 1-1 2-2 चम्मच करके। ठीक है। एक बार में सारा मत पिला देना, हम्म 1-1 2-2 चम्मच करके पिला दो। दिन में मतलब 2-3 बार बना के पिला दो। ठीक है। ठीक है। और इनको बोलना रात को एक बार तुम्हें बता देंगे कि कितना आराम है खांसी में और उल्टी में, और काली वाली उल्टी बंद हुई या नहीं हुई। ठीक है। हेलो हेलो, आप गुरुदेव, कहाँ बिजी हो? यहीं घर पे हुआ हूँ। अरे वो फूफा क्या आराम है आज काफी, हुई थी बात अभी। हाँ, कह रहे भाई आराम में, कढ़ाई आराम है एक तो। मतलब सुबह से कह रहे, सुबह तो मतलब बैठा भी नहीं जा रहा था। हाँ, कहती तो आराम से बैठ के टीवी देख रहे हैं।